अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अब्दुल मन्नान, होमियो फिजिशियन। आज हम बात करेंगे जेस्टेशिया के मतलब जेस्टेशिया किस तरह की मेडिसिन है और ये किस चीज़ से बनी हुई है और ये होमियो में किस मर्ज़ में इस्तेमाल होती है और इसको किस पोटेंसी में इस्तेमाल करना है। जेस्टेशिया जो है एक प्लांट किंगडम की मेडिसिन होती है और ये आयुर्वेदिक में भी इस्तेमाल होती है, ख़ासकर खांसी के केस में। बहुत ही ओल्ड मेडिसिन है, अगर आयुर्वेदिक में पहले चलती थी, अब ये होम्योपैथिक में भी इस्तेमाल होने लगी है। बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन होती है। अब हम बात करते हैं इसके एक्शन के मतलब, ये हमारे जिस्म में असर कहाँ करती है। जेस्टेशिया जो होती है ये हमारे जिस्म में फेफड़ों में जाकर असर करती है और वहाँ से कफ को बाहर निकालती है। बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। अगर आपके ट्रिकिया या ब्रोंकाई में भी कफ बनता है तो ये इसको ठीक कर देती है और हमारे सिस्टम यानी रेस्पिरेटरी सिस्टम में ये असर करती है। और अगर आपको सर्दी खांसी हो जाती है और इस वजह से आपके जो गले में कोई कफ बन जाता है या आपको खांसी रहती है, चाहे वो ड्राई हो, ज़्यादातर ये ड्राई कफ में काम करती है और कफ बहुत ज़्यादा बनता हो तो ये इसको भी ठीक करती है। और इसके जो मेन साइन एंड सिम्टम ये हैं कि अगर सर में बहुत ज़्यादा दर्द होता हो और लाइट अगर आपको पड़े आँखों में तो आपके सर में बहुत ज़्यादा दर्द होने लग जाए, आवाज़ से भी आपको बहुत ज़्यादा दर्द होने लग जाए और ठंडी हवा से भी आपका सर दर्द करने लग जाए, तो बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन होती है। और इसके अलावा अगर आपके सर में दर्द होने की बजाय अगर आपके नाक में भी बहुत ज़्यादा अगर दर्द हो और आपके गले में भी बहुत ज़्यादा दर्द हो और नाक जो है बहुत ज़्यादा अगर बहता हो, क्राइज़ा का आपको मसला हो गया हो और पानी की तरह नाक बहता हो और आपको जो टेस्ट है वो आना बंद हो जाए, चाहे वो नाक की जो स्मेल का टेस्ट हो, चाहे वो किसी चीज़ का भी टेस्ट हो, वो आपको मालूम ना हो और आपका जो मसला है वो 2 साल पुराना हो चुका हो, तो इसके लिए ये बहुत ही इफ़ेक्टिव है। ये कफ को निकालने और खांसी को ख़त्म करने के लिए, चाहे वो वोपिंग कफ हो, उसके लिए भी ये बहुत इफ़ेक्टिव है। और गला दर्द भी बहुत ज़्यादा होता है इसमें और इसमें आपको निगलने में भी बहुत दिक्कत होती है, निगलने में भी आपको दर्द होता है, तो आपको ये मेडिसिन लेनी चाहिए। और आपका जो कफ है बहुत ज़्यादा बड़ा रहता है और सांस लेने में तकलीफ़ होती है, सफोकेशन का मसला बनता है, आपको सांस चढ़ता है आपका, तो गले में कफ बहुत ज़्यादा बनने से आपके गले में दर्द भी होने लग जाता है, तो ये इसके लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव होती है। यानी ये कोई भी अगर खांसी की सिरप आती है, चाहे कोई भी मेडिसिन अगर खांसी की आती है, उसमें जेस्टेशिया जो है बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होती है। खांसी के लिए ये बहुत ही मैजिक जो कह सकते हैं कि इस एक मार्शल मेडिसिन है, बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है। तो इसको आपने मदर टेंशन की ताकत में लेना है और 20 ड्रॉप सुबह दोपहर शाम लेना है, तो इससे आपका जो मसला ठीक हो जाएगा। लगातार लें तो ये मुकम्मल ठीक हो जाएगा। तो ये था आज का वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वाचिंग माय वीडियो। प्लीज़ सब्सक्राइब लाजमी करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि नई आने वाली वीडियो में आपको आने का मौका मिले और नया कुछ सीखने का मौका मिले।